ocean.
थी गुलशर्मा जी। आज हमें क्या खिलाएंगे? आज जो है ना मैं आपको चित्रारी सूप जो है ना चित्रारी कढ़ी बना के खिलाऊंगी। और उसके बाद हम लोग जो है ना उसको उर्दू में हम लोग उसको सूप कहते हैं। इंशाल्लाह बना के खिलाऊंगी आपको। ये हम चित्रारी कढ़ी बना रहे हैं, उसके लिए गले के लिए और सर्दी को बचने के लिए हम लोग जो है ना ये कबीर डाल रहे हैं उसमें कढ़ी में, और कीमा डालेंगे, और ये 5 प्याज हैं, और उसके बाद ये 3 टमाटर हैं, और ये जो है ना हल्दी है, और वैसे तो पिसी हुई भी डाल सकते हैं पाउडर वाली। और उससे हम ये जो है ना अदरक है, लहसुन है, और 3-4 हरी मिर्चें ये भी डालेंगे। और ये आखिर में उबाल के और ये हम मकरोनी से डालेंगे। अच्छा, कीमा कितना है? आधा किलो है, ठीक है। फिर गुलशन स्टार्ट कर ले अपने देच का चढ़ा रहे। जी स्टार्ट करते हैं, आ जाएं। अच्छा जी, इसमें हम गर्म पानी डालेंगे, कुछ देर के लिए हम इसको भिगो कर रखेंगे। फिर जो है ना इसमें अच्छे से जो है ना खड़ा हो जाएगा, ये फूल जाएगा खुशी से। हाँ जी फूल जाएगा। अब हम प्याज काटेंगे सबसे पहले। सब चीज़ें तैयार हो गई हैं मसाले की, और इसको हमने 7 मिनट जो है ना गर्म पानी में, उबलते हुए पानी में हमने इसको भिगो कर रखा। फिर अच्छा सा इसको धोया, फिर जैसे करेले को निचोड़ते हैं इस तरह निचोड़ के हमने रख दिया। और ये भी हमने अदरक, लहसुन, हल्दी ये भी हमने कूट कर रखी। ये हमने 2 चम्मच तेल के हमने ये इसके अंदर डाला, तो आप इसके नीचे आग लगाते हैं। ये मैं नमक जो है ना जल्दी से इसलिए डाल देती हूँ, जो ये ग्लास में अच्छा मीठा पानी जो होता है ख़त्म हो जाता है, और अच्छा सा मज़ेदार सा टेस्ट आता है इसमें। इसमें मिर्ची भी हम प्याज में जल्दी डाल देते हैं, जब अच्छा सा मज़ेदार सा जो है ना टेस्ट इसमें मिर्ची फ्राई करेगा जी। इसका कलर इस तरह हो जाए ना, वैसे अब ब्राउन सा हो रहा है, तो इसमें जो है ना हम टमाटर डालेंगे। साथ ही हम कीमा डाल कर थोड़ा सा भूनेंगे। गले पर जो होता है ना कि मतलब ये कीमा डाल के हम इसको अच्छा सा भूनेंगे। हमने अभी 5 मिनट इसको भुना है, टमाटर और कीमे को प्याज के अंदर। अब हम कभी डाल देंगे इसके अंदर, और इसको जो है ना आप 10 मिनट हमने भूनना है। अच्छा जी, अब इसके अंदर हम जो है ना लहसुन, अदरक ये जो हमने पेस्ट बनाए हैं ये हम इसके अंदर, जैसे अदरक और हल्दी, ताज़ा हल्दी। हाँ जी, इसको अब हम जो है ना 10 मिनट इसको भूनेंगे इसके अंदर। इसलिए आप थोड़ा सा गर्म पानी डालेंगे जिसमें भी नीचे लग रहा है। ये अब तैयार हो गया, बिल्कुल रेडी हो गया। ये निकल आया कि इस तरह का रंग आना चाहिए, इसका कलर आना चाहिए। अब इसमें हम पानी ऐड करेंगे, गर्म पानी। जी अब इसमें हमने 3 लीटर पानी ऐड करेंगे। थोड़ा सा चिकन पाउडर भी हम इसमें ऐड करेंगे, ये भी डालेंगे। हाँ जी 3 चम्मच इसमें जो ना हमने ऐड किया है चिकन पाउडर।
हमने जो है ना 2 चम्मच काली मिर्च के हमने ऐड किए हैं, 2 टीस्पून। 2 टीस्पून। अच्छा, ये अब इसमें अच्छा सा जायका आएगा, मज़ेदार सा। ये हमारी यखनी तैयार हो गई, हम निकालेंगे। अच्छा जी, ये हमने दूसरा पेस्ट डाला है मकरोनी का। अब इसको हमने अच्छा सा उबालना है, अच्छा सा पक जाएगा। इसमें हमने 3 लीटर पानी डाला है और उसके बाद हमने इसको अच्छा सा पकाना है। क्यों, जो ये अगर पकेगी तो ये मकरोनी जो है ना सारा पानी चूस लेगी, तो थोड़ा सा नमी होनी चाहिए बीच में, मतलब यखनी होनी चाहिए। ये है जी हमारा चित्राली सूप। ये है जी दही, हमने आधा किलो दही ली है, ठीक है। उसके अंदर हमने सब्ज़ धनिया, सब्ज़ मिर्च, सब्ज़ प्याज और ज़ीरा और जो है ना लहसुन के 2 पीस, 2 लहसुन के लिए उसको चॉप करके हमने दही के अंदर डाले, मिक्स किया। और ये है जी कटोरा, और इसमें जो है ना ये हम दही डालेंगे और दही डाल के और मज़े के साथ मैश करके और खाएंगे।